हेलो एवरीवन, देख के आज लेके आए एक नई रेसिपी जो संक्रांति स्पेशल है। तिल गुड़ के लड्डू तो आपने बहुत खाए होंगे, एक बार ये तिल गुड़ ट्रिपल बना के जरूर देखें, आपको बहुत पसंद आएगी। आप बना के किसी को दे भी सकते हैं गिफ्ट के रूप में। तो यहाँ पे देखे मैंने 300 ग्राम तिल ली हुई है, तिल धुली हुई तिल है। 200 ग्राम गुड़ लिया है, दोनों को बराबर नहीं लिया है, गुड़ थोड़ा कम रखा है। बाद में इस पे चॉकलेट भी जाएगी तो गुड़ का मात्रा थोड़ा कम रखेंगे। और हम तिल को अच्छे से भूनेंगे, 3 से 4 मिनट सिम पे भूना है इसको। और देख के इसका कलर है जो चेंज हो गया था, तो अभी हम इससे 2 से 3 मिनट और भूनेंगे। कम आंच पे ही भूनना है हमें, अगर तिल हमारी अंदर से कच्ची रहेगी तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। यहाँ पे तिल है जो अच्छे से भुन गई थी, तो 5 से 7 मिनट हमने तिल को भून लिया था कम आंच पे। अब इसमें ही हम डाल देंगे गुड़। गुड़ की यहाँ पे कोई चाशनी नहीं बनानी हमें, यहाँ पे देख के ना कैरमलाइज करना है। जो हमारी तिल गरम है ना उसी में डाल देंगे। और गैस अभी भी हमने कम पे ही रखा हुआ है, तो साथ साथ ही गरम हुआ है ना तिल, तो गुड़ भी पकता जाएगा आराम से और मेल्ट भी होने लगा था। देख के इतना आसान तरीका है ट्रिफल बनाने का, जैसे हम तिल गुड़ के लड्डू बनाते हैं उसी तरीके से ट्रिफल बन के तैयार होगी। तो देख के अच्छे से मेल्ट हो गया था। और यहाँ पे मैंने 1 चम्मच घी डाल दिया था। घी डालना है तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बिना घी के भी बन जाता है आराम से। तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं एक इस प्लेट में। तिल को हमेशा ही हमें इकट्ठा करके रखना है, फैला के नहीं रखना है। जैसे ही तिल गुड़ होता है ना ठंडा होता है तो फिर इसका बनता नहीं है लड्डू, तो हम इसको इकट्ठा करके रखेंगे। और गर्म बहुत होता है, तो इस बात का ध्यान दें कि आपके हाथ जलेंगे, तो थोड़ा जल्दी जल्दी काम करना होता है इसमें। तो यहाँ पे देख के मैंने निकाल लिया था। और यहाँ पे हम एक कटोरी में पानी ले रहे हैं। पानी हमें ज़रूर लेना है, जब हम लड्डू बनाएंगे तो पानी को हाथ में लगाएंगे और जितना सेब आपको देना है उतना दे सकते हैं। तो मैं ट्रिफल के लिए छोटा छोटा सेब बना रही थी और ये बहुत गर्म था, मैं तुरंत ही बनाने लगी थी, तो गर्म के मारे हाथ में बन नहीं रहा था। पर 1 मिनट में ठंडा भी हो जाता है, तो मैं बनाना गरम गरम में ही है। तो देखिए मैंने छोटा छोटा सा ऐसे बना लिया है। हमारे गांव में संक्रांति पर बहुत सारे लड्डू बनाए जाते हैं, उसमें से एक तिल का भी होता है, जिसके बिना संक्रांति अधूरी होती है। तो देखिए इसको बांध ले रहे हैं और जितना हो सके उतने हमें गरम में ही इसको बांधना है। अगर आपकी तिल ठंडी हो गई तो फिर मुश्किल होगा लड्डू बनाना। तो मैं छोटे छोटे गोली सी बना ली थी इतनी सारी, और कुछ बचा था तो मैंने रख भी दिया था ताकि आपको ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो, इसलिए जितना था उतना बता दिया है। और यहाँ पे मैंने वाइट चॉकलेट मेल्ट करी हुई थी, आज इसका ही हम ट्रफल बनाएंगे। आप चाहे तो डेयरी मिल्क ले लें या कोई सी भी ऐसी चॉकलेट ले सकते हैं, कच्ची नहीं मिले तो आप कोई सी बच्चों को जो पसंद हो चॉकलेट ले लें और उसमें ऐसे डिप कर देंगे। और चॉकलेट मैंने कई बार बताई हुई है कि कैसे पिघलानी है, गर्म पानी करके उसमें कोई कटोरा रख के उसको पिघला लें, बस उसमें पानी नहीं जाना चाहिए। और यहाँ पर देख के मैंने सारी निकाल ली थी। और सर्दी का मौसम है, जैसे ही चॉकलेट में से निकाल रहे थे सेट होने लगे थे। अभी चॉकलेट बहुत जल्दी जम जाती है। ऊपर से मैंने थोड़े से स्प्रिंकल डाले हुए थे, ये देखने में बहुत प्यारे लग रहे थे। जैसे स्प्रिंकल डालेंगे तो ये गरम, जब चॉकलेट थोड़ी सी होती ना गुनगुनी, उसमें ही डाल देंगे तो सेट हो जाएंगे। अगर चॉकलेट ठंडी हो गई तो फिर स्प्रिंकल हट जाएंगे, चिपकेंगे नहीं। तो मैंने तुरंत ही डाल दिए थे थोड़ी सी गरम में ही। तो देख के यहाँ पे सारे इसमें लगा दिए थे और 2 से 3 मिनट रखे हुए, तो हमारी चॉकलेट है अच्छे से हो गई थी सेट। तो इसको निकाल ले रहे हैं और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी यहाँ पे। और इतनी बढ़िया चॉकलेट ट्रफल बन के तैयार हुई है, नीचे से भी बहुत बढ़िया कोट हुई थी, कहीं से दिख ही नहीं रहा था कि इसमें तिल गुड़ मिलाया हुआ है। और बच्चे ये सब चीज़ें खाने से मना करते हैं, लड्डू वड्डू नहीं बच्चों को पसंद है। तो आप इस तरीके से बनाएं, इस बहाने से बच्चे भी खा लेते हैं। सर्दी में बच्चों को गुड़ गुड़ खिलाना अच्छा होता है। आप चीनी की जगह गुड़ की ज़्यादातर चीज़ें खिलाएं, बच्चों को नुकसान नहीं करता है। तो ये इसका साइड का पार्ट था वो हम निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा जो चॉकलेट बह जाती है ना साइडों में, उसको हटा देंगे। सारे ट्रिफल है जो एक जैसे कर लेते हैं। और यहाँ पे देखे मैंने सारी चॉकलेट है जो एक जैसी बना ली हैं। इतना बढ़िया बन के तैयार हुआ था, कोई कह ही नहीं सकता कि इसमें हमने क्या भरा हुआ है। और इसकी जगह आप अपने हिसाब से मर्जी से ले लें, जो भी आपको भरना है। ड्राई फ्रूट भी भर सकते हैं, बस इसी तरीके से बना लें। सॉरी। और यहाँ पे देखिए इतनी सारे मैंने चॉकलेट ट्रफल बना के तैयार करे हुए थे। आपको पसंद आ रही है अगर मेरी वीडियो, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर कर दें। और देखिए यहाँ पे पूरे बना के रख दिए थे, मेरे तो बच्चों को बहुत पसंद आया है। आप ज़रूर ट्राई करें, आपको भी बहुत
चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक देखते रहिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। आप सबका सपोर्ट है तो मुझे अच्छा लगा। थैंक यू एंड बाय बाय।